हेलो गाइस। तो जैसा कि आपने बोला था कि अनबॉक्सिंग का वीडियो लेकर आओ, डॉल हाउस अनबॉक्सिंग वीडियो लेकर आओ, तो इसे हम लोग ने यूज़ कर लिया था। बट फिर ये बहुत दिनों से हम जाएंगे सोच रहे थे, लेकिन फिर कैंसिल हो गया, तो हम लोग ने इसे पैक किया था। तो अब हम इसे ओपन करेंगे। ओके पापा, सीजर दो प्लीज़। ओके। तो अभी हम दोनों इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे, तो आपको हम वो दिखाएंगे। ठीक है, हम यहाँ से कट कर देते हैं। तो देखो ये कुछ इस तरीके से दिखता है। एंड इसके अंदर देखिए तो ये रहा। और हाँ, इसके अंदर लाइट भी चलता है। ये निकालना बहुत ही डिफ़िकल्ट है, तो मैं वैसे भी एक हाथ से कर रही हूँ गाइस, फिर भी मैं बहुत एक हाथ से कर रही हूँ। तो भी यहाँ कट्टर है, ये पार्ट नहीं निकालती, डायरेक्ट यार दरवाजे से स्टार्ट कर दी यार। यहाँ से इस दरवाजे से जहाँ पे मैंने इतने सारे टेप्स लगाए थे कि हम जाएंगे इतना। डब्बा जो था वो पहले से ही निकला हुआ आया था, इसको मैं से टेप लगा लगा के खराब कर दिया था। इसके लिए इसका पहले से ही डोर ख़राब निकला था, और ये पापा ने मुझे दिया था। और इसे देखो, तो ये खुल चुका है। इस साइड से भी खोलना है, तो चलिए खोलते हैं। और मैं ऐसी अनबॉक्सिंग की वीडियोस लाती रहूँगी। इसके लिए आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। तो यहाँ से यहाँ से खुल चुका है। तो मेरी डॉल जो है वो यहाँ पे चढ़ी हुई है। तो फर्स्ट मैंने डॉल को भी टेप से रैप कर दिया था। बाबू नहीं खोलो। तो सबसे फर्स्ट मैं इसे निकालती हूँ, और ये निकल क्यों नहीं रहा? हाँ बाबू, करते हैं। ओके, तो नेक्स्ट निकालते हैं। देख सकते हो। हाँ, और हाँ, इसके सारे डोर्स खुलते हैं। देखो ये खुलता है, ये खुलता है, और ये ओवन भी खुलता है। और हाँ, साथ ही साथ यहाँ पे मग भी दिया गया है, और ये यहाँ पे सारी जूस की बोतल्स रखेंगे ना। इधर दो ओवन्स दिए हैं, ये पिज़्ज़ा के लिए, वो चिकन के लिए।
ओ माय गॉड, क्या किया? कोई बात नहीं, यहाँ पे पिज्जा रखा हुआ है ना। तो बस यही था हमारा वीडियो, आज का वीडियो। बाय बोले पंडू। बाय।